कागज का पक्षी। एक छोटे से शहर में आरव नाम का एक लड़का रहता था, जिसे कागज के पक्षी बनाना बहुत पसंद था। हर शाम वह अपनी खिड़की के पास बैठता था और रंगीन कागजों को पक्षियों में मोड़कर उन्हें धागों पर लटकाता था। वह चाहता था कि वह एक असली पक्षी बना सके जो आकाश में उड़ सके। एक दिन उसके पड़ोस की एक छोटी लड़की उसके पास आई। उसका नाम रिया था। वह उदास लग रही थी क्योंकि उसका भाई बीमार था और वह उसे कुछ खुश करने वाली चीज देना चाहती थी। आरव ने एक पल के लिए सोचा और फिर उसे अपने सबसे सुंदर कागज के पक्षियों में से एक दिया। यह चमकीले पीले कागज से बना था जिसमें नीले पंख थे। अगले दिन रिया मुस्कुराती हुई वापस आई। उसने कहा कि उसके भाई को पक्षी बहुत पसंद आया था और इससे वह खुश हुआ। आरव ने अपने दिल के अंदर एक अजीब खुशी महसूस की। पहली बार उसे समझ आया कि असली जादू पक्षी को उड़ाने में नहीं बल्कि किसी को हंसाने में है। उस दिन से आरव ने ज्यादा कागज के पक्षी बनाना शुरू कर दिया और उन्हें अस्पताल में बच्चों को देने लगा। धीरे धीरे उसका कमरा खाली हो गया, लेकिन उसका दिल भर गया। वर्षों बाद वह एक कलाकार बन गया जिसने बच्चों के बीच खुशी फैलाने के लिए कला बनाई। नैतिक सच्ची खुशी दूसरों को आनंद देने के लिए अपनी प्रतिभा साझा करने से मिलती है।